वालेकुम दोस्तों, कैसे हो सब। मैं हूं ज़ुबैर और आप देख रहे हैं GSM ज़ुबैर खान। तो दोस्तों, आपको यहाँ पर बहुत सी वीडियो मिलने वाली हैं और आप ठीक चैनल पर आए हैं। कोई झूठी वीडियो नहीं होगी। तो दोस्तों, अगर आप सॉफ्टवेयर का शौक़ रखते हैं या करना चाहते हैं तो आप फिर ठीक चैनल पर आए हैं। अगर आप सॉफ्टवेयर नहीं सीखना चाहते तो ये वीडियो आपके लिए बेकार है। अगर आप सॉफ्टवेयर सीखना चाहते हैं तो ये आपके लिए वीडियो बहुत कारआमद है। तो दोस्तों, सबसे पहले आपने चला जाना यूट्यूब पर। यहाँ पर जी एस एम ज़ुबैर खान के नाम से आपने सर्च करना है। पहले नंबर पर मेरा चैनल आएगा, इसको सब्सक्राइब कर लेना है और साथ वाले इस बेल आइकन को भी दबा देना है। और यहाँ पर आपको मेरी और भी बहुत सी वीडियो मिलेंगी। ये एज ऑफ़र के हवाले से जो भी ऑफ़र है वगैरह और सॉफ्टवेयर के हवाले से, ये पहले भी मेरी कुछ वीडियो अपलोड है, आप ये भी देख सकते हैं। तो दोस्तों, हमारा जो आज का टॉपिक है वो तो आपने थंबनेल पर देख लिया है। तो दोस्तों, बढ़ते हैं अपने टॉपिक की जानिब और आपको बताते हैं कि कैसे रिपेयर किया जाता है एक न्यू मोबाइल। आज हम आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। चलो चलते हैं अपने टॉपिक की जानिब। तो दोस्तों, हम आ गए अपने टॉपिक की जानिब। दोस्तों, ये मोबाइल है L128 मोबाइल। ये इमरजेंसी का मसला आ रहा है। इमरजेंसी या अनवैलिड एक ही चीज़ हो सकती है। अभी ये देखें, आप बंद है, मैं इसे ऑन करता हूँ। ये इसके जो है ना सिग्नल ये छोड़ गया है। ये PTI से जो है ना, PTI से नहीं, ये जो है ना क्या नाम होता है, ये जो इसका होता है ना नंबर, वो एरो हो गया है। ये भी नंबर पेयर करना है हमने। अभी ये दिखाते हैं हम आपको। तो ये देखें, यहाँ पर 0000 सब ज़ीरो कर गया है। तो इसका जो है ना एक ही हल है, इसका IMEI रिपेयर किया जाए बिना किसी PC के। ये मोबाइल से हम करेंगे कोई कोड से, बहुत ही आसान कोड है। तो अभी हम आपको करके दिखाते हैं। अभी ये देखते हैं दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ। इसकी बैक साइड मैंने पहले उतार रखी, बहुत हार्ड है, तो आपने ये देख लेना है। इसका जो बैक साइड पर IMEI नंबर है ना, IMEI, या आपने किसी एक पैड पर लिख लेना है। जो भी ये मोबाइल में सेव कर लें या जो भी, जैसे भी आपको अच्छा लगे। तो ये हमने इसमें ऐड करना है और कोई नहीं डालना, यही रिपेयर करना है, चेंज नहीं करना, वो अनलीगल काम है। तो ये मॉडल 128 है, L128 है। चलो हम इसे ऑन करते हैं। इसमें जोंग की सिम डाली हुई मैंने। एक मिनट दोस्तों, मैं दोबारा देख। तो अभी हम इसको ऑन करते हैं दोबारा और हम इसका जो है ना IMEI रिपेयर करते हैं। बहुत ईजी है दोस्तों, आप खुद कर सकते हैं। तो दोस्तों, अभी ये देख सकते हैं कि इमरजेंसी लगी हुई है। अभी जो है ना हमने कोड डायल करना है, वो है स्टार। अभी भी देख लें दोस्तों, आप कहेंगे कि ज़ुबैर भाई ने झूठ बोला। अभी भी 00 है ना। अभी इस पर रिपेयर करते हैं। स्टार 160#। तो ये देखें, बहुत इजी है। नंबर 1 पे जो है ना, मैंने अपनी एक साइड पे इसका IMEI नंबर लिखा हुआ है, मैं वो ऐड करता हूँ। तो देखें, एक IMEI हमने जो है ना ऐड कर लिया है। अभी दूसरा करते हैं। तो दोस्तों, अभी हम दूसरा नंबर ऐड करते हैं इसमें, और नंबर तो दोस्तों देखें, अभी में हमने नंबर ऐड कर दिया है। तो दोस्तों देखें, अभी जो IMEI नंबर है ना, वो ऐड हो चुका है। अभी सेट को ऑफ का जो है ना क्या नाम होता है, ऑफ करना होगा।
अभी देखें दोस्तों वो जोन के सिग्नल जो है ना आ चुके हैं। ये देखें अभी दोनों नंबर रिपेयर हो चुके हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को भी लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी कर दें ताकि उनका भी फ़ायदा हो।